फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन के बारे में। तो यहाँ पे वेंटिलेटर की क्या क्या सेटिंग करनी पड़ती है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखना। उससे पहले अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर लो। तो यहाँ पे हमने पेशेंट को नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन के लिए जो है ये वेंटिलेटर अटैच किया है, साथ में NIV मास्क लगाया हुआ है। इस केस में क्या होता है कि पेशेंट को इंटूबेट नहीं किया जाता है, पेशेंट को एक फेस मास्क के द्वारा वेंटिलेट किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो मूड्स हैं, इसमें दो टाइप के मूड्स आते हैं। एक होता है NIV प्रेशर कंट्रोल और एक होता है NIV प्रेशर सपोर्ट। तो यहाँ पे प्रेशर कंट्रोल के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे नीचे जहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो इंटरफेस में आप यहाँ पे NIV प्रेशर कंट्रोल की जो सेटिंग अगर हम ओपन करते हैं तो यहाँ पे दो मूड्स दिखते हैं। यहाँ पे NIV प्रेशर सपोर्ट और दूसरा प्रेशर कंट्रोल, ये दो मूड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसमें से हमने प्रेशर कंट्रोल वाले को सिलेक्ट किया हुआ है अभी, तो इस पे हमने क्लिक कर सकते हैं। अगर आपने दूसरा करना है तो वो भी कर सकते हो। तो यहाँ से आपने इसकी जो सेटिंग्स हैं वो चेंज करनी होती हैं। अगर तो यहाँ पे आप देख सकते हो FiO2 कितनी रखनी है, पीप कितनी है, रेट कितना है, और यहाँ पे IE जो है, यहाँ पे इसकी जो सेटिंग है ये भी आप देख सकते हो। यहाँ पे हमने रखी है 1:2:5। तो ये जो सेटिंग है ये पेशेंट की जो कंडीशन के अकॉर्डिंगली हम सेटिंग करते हैं, उसके वेट के अकॉर्डिंग, और उसके अगर COPD है तो उसके लिए कौन सी सेटिंग रखनी है, ARDS है तो उसमें कौन सी सेटिंग रखनी है, उसी के अकॉर्डिंगली हम इसको सेट करते हैं। तो यहाँ से आप इसकी पूरी सेटिंग कर सकते हो। जो यहाँ पे देख सकते हो ये जो इंटरफेस यहाँ पे खुला हुआ है, इसमें से जो भी आपने चेंजेस करने हैं आप इजीली जो है वो चेंज कर सकते हो पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो वेंटिलेटर यहाँ पे, ये जो वेंटिलेटर है इसमें इन्वेजिव वेंटिलेशन भी आती है और नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन भी आती है। तो कुछ वेंटिलेटर होते हैं जिनमें सिर्फ इन्वेजिव वेंटिलेशन होती है और NIV का उसमें ऑप्शन नहीं आता है। तो उसमें अगर ये चीज़ आप सर्च करेंगे तो नहीं मिलेगा। वहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपका वेंटिलेटर है उसमें NIV का ऑप्शन है या नहीं है। तो यहाँ पे इसमें NIV का ऑप्शन है। इसकी जो सेटिंग है यहाँ पे आप इजीली इसको सेट कर सकते हो। इसमें NIV के दो मोड्स दिए हुए हैं। तो इस तरीके से ये वेंटिलेटर की सेटिंग की जा सकती है। आप जो भी इसमें सेटिंग करना चाहते हैं आप उसकी जो है एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करेंगे और उसमें जाके फिर आप उसका जो इंटरफेस खुलेगा उसमें आप जो है सेटिंग कर सकते हो। तो इस तरीके से ये पेशेंट को हमने NIV पे सेट किया है। यहाँ पे FiO2 जो है वो 41 है, पीप जो है 6 है, और नीचे आप देख सकते हो जो रेट है वो 18 है, और PC अबोव पीप जो है वो 14 है। तो ये छोटी सी वीडियो NIV सेटिंग्स के बारे में थी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू, धन्यवाद।